हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज का पहला नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा बारिश होती है? इसका सही आंसर है मेघालय में। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है 24 दिसंबर को। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक देश कौन सा है? इसका सही आंसर है चीन। चौथा नंबर क्वेश्चन है, भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना कब की गई थी? इसका सही आंसर है 25 जनवरी 1950। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? इसका सही आंसर है सुभाष चंद्र बोस ने। छठवां नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय भवन में कुल कितने कमरे हैं? इसका सही आंसर है 340 कमरे। सातवां नंबर क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को अन्न का भंडार कहा जाता है? इसका सही आंसर है पंजाब। आठवां नंबर क्वेश्चन है, किस पेड़ को कटने पर बच्चे की रोने की आवाज आती है? इसका सही आंसर है मैट्रिक का पेड़। नौवां नंबर क्वेश्चन है, भारत में किसे बैंकों का बैंक कहा जाता है? इसका सही आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक। 10वां नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पक्षी दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर है 12 नवंबर। अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।